हिंदी आवे? हिंदी आवे। स्कूल कहाँ तक पढ़े? 5वीं। गजब पढ़ाई लिखाई। नहीं पढ़ सके महाराज, हम छोटे से बच्चे में। लेकिन हम 12वीं पढ़े। आप पढ़े लिखे हो महाराज। हाँ, हम पढ़े लिखे जब तो यहाँ अड़ी। हाँ, हेलो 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 आवाज आ रही? हेलो हाँ माता जी आवाज आ रही? हेलो हाँ हेलो हेलो हाँ हेलो आवाज आ रही? उस तरफ मुंह करो। हेलो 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 कान में लगाओ माता जी, कान में लगाओ। बोलो बालेजा सरकार की। बारीलाल हमें बारीलाल क्या भी है? बारीलाल हमें सुनाई दो। बालाजी बोला। हाँ, अरे यार नहीं तुमने बारीलाल बोली। बालाजी बोला। तो फिर से बोलो। बालाजी सरकार की। तो कई बार ऐसा हो जाता है, इसे मिसअंडरस्टैंडिंग कहते हैं। तो इन्होंने कहा बालाजी हमें बारीलाल सुनाई दी।